हेलो फ्रेंड्स। आज हम HP लैपटॉप के अंदर SSD इंस्टॉल करने वाला है। तो ये लैपटॉप बहुत ही पुराना है और अच्छा भी है। तो अभी तो हार्ड डिस्क लगा हुआ है, बट मर मर के चल रही है, बहुत ही स्लो है। ये हार्ड डिस्क हम चेंज करेंगे। देखिए दोस्तों, बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। तो इसे सबसे पहले खोलेंगे। खोलने के लिए एक तरफ इसका दो लॉक दिया हुआ है, एक ये पीछे का ढक्कन खोलने के लिए और ये बैटरी खोलने के लिए। तो बैटरी और ढक्कन को निकालेंगे और हार्ड डिस्क को बाहर निकालेंगे। ये तोशिबा का 350 GB का हार्ड डिस्क लगा हुआ है। इसे खोलेंगे सबसे पहले, और ये है कॉन्सिस्टेंट का 120 GB SSD। इसे हम इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने की प्रक्रिया बहुत ही आसान है। देखिए, ये हार्ड डिस्क का जो ब्रैकेट है इसे लगाएंगे इस तरह से। उसके बाद SSD को हम इंस्टॉल करेंगे। देखिए, हो गया हमारा SSD इंस्टॉलेशन। दोस्तों, मैं वीडियो को काट काट के बना रहा हूँ क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, इसलिए। हम ढक्कन और ये बैटरी को लगा दिया। अभी ओपन करके देखेंगे। दोस्तों, इसके अंदर अभी हम विंडोज़ इंस्टॉल करेंगे, वो भी मैं दिखाऊंगा आपको कैसे इंस्टॉल करते हैं। विंडोज़ ये पुराना लैपटॉप है, विंडोज़ 10 नहीं चलेगा इसके अंदर। ये i5 सेकेंड जेन का प्रोसेसर है, इसीलिए ये बहुत ही स्लो है, और विंडोज़ 10 देने पर ये और भी स्लो हो जाएगा। हालांकि SSD तो हम इंस्टॉल करे हैं, बट फिर भी। तो विंडोज़ 8.1 इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसके बायोस चेक करते हैं। UEFI बायोस इसके अंदर सपोर्टेड है, तो वही प्रोसेस फॉलो करेंगे। दोस्तों, ये थोड़ा सा ट्रिकी है। हमें UEFI आसानी से मिलता नहीं है इसके अंदर, क्योंकि पेन ड्राइव के अंदर घुस के वहाँ से सिलेक्ट करके हमें ये बूट कराना होता है। हमारा विंडोज़ लोडिंग हो रहा है। अभी मैं विडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूँगा। सबसे पहले हम तो डेट टाइम को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब विंडोज़ को इंस्टॉल करने से पहले आप यहाँ से ही डेट टाइम को सिलेक्ट करिए, तो बाद में आपको परेशानी ना हो, क्योंकि बाद में आपको सेटिंग्स के अंदर जाना होगा, तभी जाकर आप डेट टाइम चेंज कर सकते हो। अभी यह दो ऑप्शन आया, नीचे के ऑप्शन जो है यही सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि ये ऑप्शन सिलेक्ट करने पर हमें ये जो विंडोज़ एक्टिवेटर है ये मिल जाएगा। एक्सेप्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, कस्टम, और यहाँ हम ड्राइव बनाएंगे। टोटल 3 ड्राइव है। 3 ड्राइव बनाना होगा। देखते
दोस्तों SSD इंस्टॉल करने के बाद ये लैपटॉप अच्छे से वर्क करेगा। आप भी अपने पुराना जो लैपटॉप है उसके अंदर SSD को इंस्टॉल करें और लैपटॉप को अच्छे से चलाएं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। सबसे पहले फॉर्मेट करना पड़ेगा। अभी नेक्स्ट देंगे। अभी ये प्रोसेस शुरू हो रहा है और मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ वीडियो को। दोस्तों ये लैपटॉप अपने ज़माने में तो बहुत ही अच्छा था। अभी मार्केट में नया नया लैपटॉप आया है, तो उस हिसाब से ये लैपटॉप इतना परफॉर्म नहीं करता। विंडोज़ 10 इंस्टॉल करेंगे तो बहुत ही स्लो चलेगा, इसलिए विंडोज़ 8 या विंडोज़ 7 ही आप इंस्टॉल करें। ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस दोस्तों 15 मिनट तक चला, इसलिए मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और शेयर भी करना है, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो भाई चैनल को सब्सक्राइब तो करना ज़रूरी है। इससे मेरे को नए नए वीडियो बनाने में मदद मिलेगा। दोस्तों लगभग हमारा ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस एंड की तरफ आ गया है। देखिए अभी भी वीडियो फास्ट फॉरवर्ड ही चल रहा है। बट मैंने जितना एक्सपेक्ट किया है उससे ज़्यादा ये बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है ये लैपटॉप। एक यूज़र नेम देंगे, और ये जो दोस्तों मैंने कहा था कि आप नीचे 2 नंबर सिलेक्ट करिए तो आपका ये आ जाएगा विंडोज़ एक्टिवेटर का। तो अभी ये आएगा, देखिएगा आप। विंडोज़ डिफेंडर इंस्टॉल हो रहा है। अभी आ जाएगा वो एक्टिवेटर का ऑप्शन, लॉन्चिंग। ये रही दोस्तों, ये ऑप्शन आ गया है। ऊपर के जो गेम स्पेसिफिक लिखा है इसके अंदर इसको सिलेक्ट करेंगे और इंस्टॉलेशन देंगे। जब ये पूरा हो जाएगा तो रिस्टार्ट लेगा कंप्यूटर। देखिए अभी जो आप देख रहे हो इमेज लोडिंग, ये ही एक्चुअल स्पीड है इसका। जब हम इसका ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे तो और भी फास्ट ये लोडिंग लेगा, बूट टाइम और भी ज़्यादा स्पीड में होगा ये।
ठीक है दोस्तों, थैंक यू वीडियो को देखने में। इसका वाईफाई ड्राइवर नहीं आया अभी तक, तो एक बटन है, बटन डिजेबल था इसका, आएगा अभी आएगा। ये आ गया मेरा वाईफाई। ठीक है दोस्तों, अभी हम क्रोम ब्राउज़र को इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना है और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना है। ठीक है, थैंक यू। दोस्तों एक ड्राइव हमारा मिसिंग है, तो हम उसे कैसे शो नहीं कर रहा है, तो उसे हम शो कराएंगे। अभी मैंने माय कंप्यूटर पे राइट क्लिक करेंगे और मैनेज पर जाएंगे और डिस्क मैनेजर आएगा। अभी इधर दिख रही है आपको, यहाँ आपका ड्राइव लेटर नहीं आ रहा है, तो इसको ड्राइव लेटर ऐड करेंगे। ड्राइव लेटर ये ऐड किया, ये हमारा ड्राइव आएगा अभी। इसे फॉर्मेट करेंगे और हमारा ड्राइव शो करेगा। थैंक यू।